अस्सलाम वालेकुम। आज हम आलू के पकोड़े बनाएंगे। इसके लिए मैंने 2 दरमियाने साइज़ के आलू लिए, जिनको छील के मैंने इस तरह गोल गोल काट लिया है और इस मोटाई का काट लिया है। हम इनको ज़्यादा पतला नहीं काटेंगे। बेसन लिया 3/4 कप, मैदा लिया है 3/4 कप, दोनों इक्वल अमाउंट में लिया है। सुर्ख मिर्च मैंने ली है 1/4 टीस्पून, आप चाहें तो पाउडर भी ले सकते हैं। हरी मिर्च ली है मैंने, जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। एक बड़ी ली है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। ज़ीरा पाउडर लिया है मैंने 1/2 टीस्पून, आप साबित ज़ीरा भी ले सकते हैं। हरा धनिया ऑलमोस्ट 1.5 टेबल स्पून, कुटा हुआ सूखा धनिया 1/2 टीस्पून, चाट मसाला 1/2 टीस्पून, नमक हस्बे जायका। अगर आप पसंद करते हैं तो इसके अलावा आप इसमें अजवाइन और मेथी भी डाल सकते हैं, खुश्क मेथी के पत्ते। सबसे पहले हम इसका बैटर तैयार कर लेंगे। एक बाउल में हम मैदा डालेंगे, बेसन डालेंगे, नमक, चाट मसाला, सुर्ख मिर्च, आप चाहें तो पाउडर भी ले सकते हैं। मैं 1/4 टीस्पून डाल रही हूँ, आप ज़्यादा कर सकते हैं अगर आप स्पाइसी पसंद करते हैं। सूखा धनिया पाउडर, ज़ीरा, हरी मिर्चें, हरा धनिया, इनको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसके पेस्ट बना लेंगे। बैटर हमारा तैयार हो गया है। अब आप इसको चेक कर लें, अगर इसमें कोई मसाला आपको कम लगे तो आप वो भी डाल लें, नमक कम लगता है तो उसको भी डाल लें। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम एक आलू के पीस को बैटर में डिप करेंगे और इसको ऑयल में डाल देंगे। इसी तरह हम एक एक करके अपने सारे पकौड़े डाल देंगे। फ्लेम मैंने मीडियम किया है। ऑयल गर्म होने के बाद मैंने फ्लेम मीडियम कर दिया है, क्योंकि हमारे जो आलू हैं वो बहुत ज़्यादा बारीक नहीं कटे हुए, इसलिए हमने मीडियम फ्लेम पर फ्राई करने हैं ताकि आलू हमारे अच्छी तरह से कुक हो जाए। अगर हम इसको हाई फ्लेम पर करेंगे तो आलू हमारे अंदर से कच्चे रह जाएंगे और जो पकौड़े हैं वो ऊपर से ब्राउन हो जाएंगे, इसलिए हमने इनको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। पकौड़े हमारे तैयार हैं, फ्राई हो चुके हैं, ऊपर से ब्राउन हो चुके हैं और अंदर से बिल्कुल पक चुकी हैं। मैंने तकरीबन इनको 5 से 7 मिनट मीडियम फ्लेम पर फ्राई किया है। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से हम अपने बाकी के भी फ्राई कर लेंगे। इन पकौड़ों को आप पुदीने की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। पुदीने की चटनी कैसे बनती है इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में गिवन है। इसके अलावा आप इसको केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल की लेटेस्ट अपलोड जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।